थोड़ा मोबाइल की लाइट जलाइए ना। हाँ कोई दिक्कत नहीं। धीरे धीरे घट जाएगी चलाओ है ना 50 आराम से आओ आओ से उतर जाइए जाओ इनसे पता लकड़ी थोड़ा भी निकाल दिया उधर दिखाइए लकड़ी निकाल के बोइलर बंद के लिए ना लकड़ी निकाल के बोइलर बंद के लिए 3.5 अच्छा भैया इतने टाइम इसको तो कुछ खोलना नहीं है इसमें नहीं उसमें कुछ नहीं करना। तब सुबह जब जो है बॉयलर चालू करें